नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और लोक कल्याण के लिए चलाए जा रहे इस कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं। खांसी कितनी तरह की होती है? 15 तरह की होती है और ये खांसी घर में किसी न किसी को होती ही रहती है। खांसी किसी भी तरह की हो जाए, उसको कैसे ठीक करें, उसका बहुत सरल सा घरेलू इलाज बता रहा हूं, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। खांसी होने से छाती में दर्द रहना, रात भर खांसते रहने से आपके कारण पूरे परिवार की नींद डिस्टर्ब होना, आवाज खराब हो जाना, टॉन्सिल्स होना, कुछ भी निगलने में या खाने पीने में तकलीफ होना, नींद नहीं आना, सांस की नली में सूजन होकर ब्रोंकाइटिस होना और सांस लेने में दिक्कत होना, गाढ़ा बलगम जमने से फेफड़े सिकुड़ जाना और पसलियां कमजोर हो जाने जैसी गंभीर बीमारियां हो जाती हैं। जो व्यक्ति अपने शरीर के बारे में थोड़ा सा भी जानता है, उसे बीमारी होने से पहले ही शरीर के कुछ संकेतों से उस बीमारी के होने का पता चल जाता है, जैसे कि खांसी होने से पहले गले में कुछ अजीब अजीब महसूस होना, बॉडी में या सर में दर्द महसूस होना, थकान महसूस होना, सर्दी लगना और कभी-कभी हल्का बुखार जैसा लगना महसूस होने लगता है। अगर आप उस पर उसी समय ध्यान दे दें, तो खांसी को होने से पहले ही रोक सकते हैं या तुरंत ठीक कर सकते हैं। कैसे करेंगे? आप अपनी रसोई में मौजूद रोजमर्रा के खाने पीने की चीजों से बनने वाले घरेलू नुस्खों से बिना किसी नुकसान के और बिना किसी एक्स्ट्रा खर्च के ही खांसी को बड़े आराम से ठीक कर सकते हैं और खांसी से होने वाली दूसरी परेशानियों से भी बच सकते हैं। ये घरेलू नुस्खे हमेशा पूरी तरह सुरक्षित और बीमारी को जड़ से खत्म करने वाले होते हैं। तो आइए आज जानते हैं खांसी के लिए वो घरेलू नुस्खा जिसे लेते ही 15 तरह की खांसी जड़ से खत्म हो जाती है। इसके लिए आपको जरूरत होगी केवल 2 चीजों की और वो है हल्दी और शहद। इन दोनों चीजों से ये नुस्खा तैयार करने के लिए आपको आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ले लेना है। इसमें आधा चम्मच शहद डालकर अच्छी तरह से मिला लेना है। बस अब आपको ये किसी भी समय एक बार खा लेना है। इसे खाने के आधे घंटे बाद तक और कुछ नहीं खाना पीना है। ज्यादा ही जरूरत हो तो 1-2 घूंट हल्का गर्म पानी पी सकते हैं, लेकिन इससे ज्यादा नहीं पीना है। ये इतना तेज काम करने वाला नुस्खा है कि साधारण खांसी इसे खाते ही उसी दिन पूरी तरह ठीक हो जाती है। इसके अलावा अगर आपकी खांसी बहुत तेज या बहुत पुरानी है, तो आप इसे एक बार के बजाय दिन में 2 बार यानी सुबह और शाम को भी खा सकते हैं। इस नुस्खे को 3 दिन तक रोजाना यूज करना चाहिए। इससे खांसी जड़ से खत्म हो जाती है। इसके अलावा अगर आपको महसूस होने लगे कि खांसी होने वाली है, तो आप एडवांस में ही खांसी से बचने के लिए तुरंत इसे बनाकर उसी समय खा सकते हैं। इससे आपको खांसी होगी ही नहीं। वायरस के कारण होने वाली खांसी, बैक्टीरिया के कारण होने वाली खांसी, सर्दी लगने से होने वाली खांसी, अचानक बहुत ठंडी चीजें खा पी लेने से होने वाली खांसी, प्रदूषण, धूल, धुएं से होने वाली खांसी, किसी एलर्जी के कारण होने वाली खांसी, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, कम समय तक रहने वाली खांसी या एक्यूट कफ, लंबे समय तक रहने वाली खांसी यानी क्रोनिक कफ, तनाव या स्ट्रेस के कारण होने वाली खांसी, दूसरी बीमारियों की दवाई लेने से होने वाली खांसी, काली खांसी या कुकर खांसी, दूसरी बीमारियों के कारण होने वाली खांसी, एसिडिटी से होने वाली खांसी, ये 15 तरह की खांसी इस नुस्खे को लेने से ठीक हो जाती है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि बार बार आपको खांसी ना हो, तो इसके लिए ध्यान रखें कि अपने हाथों को और चीजों को धोकर ही खाएं, खुले में रखी चीजें नहीं खाएं, धूल और धुएं से बचकर रहें, मौसम बदलने पर पहनावे और खान पान का ध्यान रखें, बहुत ठंडी चीजों का सेवन नहीं करें, घी तेल की चिकनाई वाली चीजें खाकर तुरंत पानी नहीं पिए और तनाव से दूर रहने के लिए योग और मेडिटेशन का सहारा लें। इस तरह आपको बार बार खांसी कभी नहीं होगी और लाइफ एकदम हैप्पी और हेल्दी बनी रहेगी। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और किसी भी तरह का सवाल या सुझाव हो तो हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे और हेल्थ टिप्स देखते रहने के लिए मेरे चैनल सचिन गोयल को सब्सक्राइब कीजिए।